अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? सीज़न 2025 का अख्ताम हो गया। अब 2026 के लिए जो है हम तैयारी में लगे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा 2025 का जो सीज़न है वो मुकम्मल, मतलब जानवर जितने भी थे वो सब सेल हो गए थे, कुछ भी नहीं बचा था। बाड़ा बिल्कुल हमारा जो है खाली था। अल्हम्दुलिल्लाह 4 नए जानवरों की एंट्री हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब एंट्री हुई है तो तब की मैंने वीडियो बनी हुई है, लेकिन व्लॉग नहीं बना। इंशाल्लाह जो है ना वो मैं इस वीडियो में जो है ना बीच में ऐड करूँगा जब उनकी अनलोडिंग हो रही थी। तो माशाल्लाह अब जो है तकरीबन 1 हफ़्ता हो गया है हमारे जानवरों को आए हुए। ऐसे समझ लें कि 2 दफ़ा हमने इनकी ड्रेंच भी कर दी है। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे से जो है ना इनकी वैक्सीनेशन का अमल चलाएँगे। तो फिर इंशाल्लाह मैं आपको जो है दिखाता हूँ अपने सारे जानवर जो 4 हम लेके आए, नई एंट्रियाँ मेरे पीछे आपको नज़र आ ही रहे होंगे। इंशाल्लाह आपको जो है एक-एक करके जो है इनका शौक़ कराता हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा, और अगर किसी को पसंद आए तो वो स्क्रीनशॉट लेके मेरे नंबर पे उसकी मालूमात भी ले सकता है। पलाई के लिए भी अवेलेबल हैं जानवर, फॉर सेल के लिए भी अवेलेबल हैं। तो इंशाल्लाह मैं बस ये थोड़ा सा खा लें जानवर, राशन वग़ैरह अभी लगाया है, तो फिर उसके बाद एक-एक जानवर का आपको शौक़ भी करके दिखाते हैं, उनकी दांतों की कंडीशन भी बताते हैं, और उनकी जो है मीट वेट का एक आइडिया भी आपको बताएंगे। फिर जिसको भी पसंद हो, अगर पलाई के लिए हमारे पास रखवाना चाहें तो वो स्क्रीनशॉट लेके मुझे सेंड कर सकते हैं। फिर मैं आपको उनकी पूरी डिटेल्स वग़ैरह बता दूंगा। फिर इंशाल्लाह मैं आपके साथ ये वीडियो आगे कंटिन्यू करता हूँ। తినక వచ్చండి. अकबर, मेरी बात सुनो, इसका खास ख्याल करना है। इसके ऊपर जख्म जो है ना तो करना। हाँ, क्योंकि ये ऐसे दीवार में टक्कर न लगाए। जैसे ये तो लगी हुई है ना, ये लगी है इस दीवार में, इधर भी न लगाए, जैसे तो ये सीधा लगा दो। ये माशाल्लाह जानवर जो है ना इस वक्त राशन के ऊपर जो हैं खड़े हुए हैं। ये फ़र्स्ट वाले का जो है नाम हमने सेलेक्ट किया है पांडा, और इसके सामने जो ये ब्लैक खड़ा हुआ है इसका नाम हमने रखा है सुल्तान। और वो जो है उसका नाम जो आपको ब्लैक के बराबर में नज़र आ रहा है उसका नाम रखा है हमने हीरा। इसका नाम अभी हमने सेलेक्ट किया नहीं है। ये जो पांडे के बराबर में है ना ये वाइट वाला, इसका भी नाम सेलेक्ट नहीं किया। अगर आपके पास कोई अच्छा नाम हो तो कमेंट्स में मुझे बताना, तो फिर सजेशन जिसकी अच्छी होगी तो वो नाम रखेंगे। ये राशन माशाल्लाह लगा हुआ है और ये भरपूर तरीके से जो है शौक़ से खा रहे हैं। इंशाल्लाह फिर मैं कोशिश करूँगा यही कि जो है ना ये जैसे राशन से फ़ारिग हो जाएं तो फिर आपको एक एक जानवर का जो है अलग अलग शौक़ भी करके दिखाता हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से कोई मैंने व्लॉग अपलोड किया नहीं है। आप लोग भी इंतज़ार में होंगे
इंशाल्लाह फिर मैं आपको सारी इनकी खसूसियात, इनका मीट वेट, इनकी दांतों की कंडीशन सब कुछ करके बताता हूँ। इंशाल्लाह फिर कंटिन्यू करता हूँ आपके साथ। ये माशाल्लाह जो है अपना हमारा पांडा आ गया। ये अभी खीरा है और तकरीबन जो है 4, 5, 6 महीनों में जाके दांत करेगा। अगर मीट वेट की इसकी बात करूं तो हमारा जो आइडिया कहता है मीट वेट का, वो कहता है कि तकरीबन ये 4 मन प्लस में है। और माशाल्लाह अभी से इसकी गोलाइयाँ वग़ैरह ख़ूबसूरती ये आपके सामने है और हसीन है माशाल्लाह, बहुत हसीन है, ख़ूबसूरत है। कोई कोट सिक्का वग़ैरह नहीं है इसके अंदर, गुलाबी जान के अंदर है। ये मेरे हिसाब से ज़्यादा कद करेगा नहीं और विचोलों में बनेगा, लेकिन बहुत अच्छी जो है ग्रोथ करने वाला बच्चा है और बहुत अच्छा जो है ये गोलाइयाँ कर जाएगा ना माशाल्लाह। ये देख रहे हो इसका ये मुंह कितना हसीन है, बिल्कुल पांडा फेस के अंदर है। एक इसका राउंड जो है आइस पे वो छोटा है और दूसरा जो राउंड है वो थोड़ा सा बड़ा है और माशाल्लाह बहुत हसीन किस्म का जानवर है। इंशाल्लाह फिर आपको इसका ही एक जोड़ी वाल और आपको अभी कंटिन्यू करता हूँ, वीडियो में दिखाते हैं आपको। ये हमारा जो है सुल्तान आ गया। अल्हम्दुलिल्लाह ये थोड़ा सा क्रॉस के अंदर है लेकिन देसी के अंदर है और बहुत अच्छी किस्म का जो है ना स्ट्रक्चर है इसका, जो है ना हड्ड पैर और माशाल्लाह ब्राह्मण कट के अंदर भी आ रहा है। ये भी अभी स्टिल खीरा है ना और माशाल्लाह इसका कद जो है बहुत अच्छा है और हमारी जो मीट वेट का एक आइडिया कहता है वो तकरीबन 4.5 से 4.25 मन मीट वेट के साथ होगा ये। और वीआईपी जो है ना मतलब कुर्बानी वाला जानवर है, बहुत अच्छी ग्रोथ करने वाला जानवर है माशाल्लाह। इसका स्ट्रक्चर देखें और इसके मतलब हड्ड पैर ये अपने पूरे पॉइंट्स के साथ है बछड़ा ना। ये बिल्कुल मेरे हिसाब से जो है ना बिल्कुल कुर्बानी के करीब जो है धोंदा हो जाएगा। इसकी सींगे वींगे भी मुकम्मल ठीक हो गई हैं और जो है बेहतरीन कटाई के अंदर बछड़ा है, बहुत अच्छी कटिंग वाला बछड़ा है। अगर ये भी किसी को पसंद हो तो ये भी जो है पलाई पे अवेलेबल है। तो जिसको भी जो भी पसंद आए वो अपना स्क्रीनशॉट लेके, मेरा नंबर अभी चलेगा इसके अंदर, तो उस पर मुझे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। माशाल्लाह जो है ना बहुत अच्छी कैटेगरी का बछड़ा है ये, बहुत लाजवाब जिसे कहते हैं ना माशाल्लाह। ऐसे समझ ले कि हमारा जो है ये इस फार्म का फेवरेट बच्चा है, क्योंकि इसके जो है ना नाफ झालर अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ इसकी मुकम्मल है। चलें फिर अब आपको जो है ना तीसरा भी बछड़ा दिखाते हैं। ये जो है ना माशाल्लाह हमारे फार्म का तीसरा बछड़ा है और बिना कोड सिक्के के, कोई इसके अंदर कोड सिक्का वगैरह नहीं है, कोई डॉट नहीं है, बिल्कुल जो है गुलाबी जान के अंदर है। सिर्फ इसके दोनों कान जो हैं ब्लैक कलर के हैं, बाकी टोटल ये गुलाबी के अंदर बहुत अच्छी कलेक्शन है। ये भी अभी स्टिल खीरा है और माशाल्लाह कद काट आपके सामने है, मेल क्रॉस का बछड़ा है। मीट वेट की बात करूं तो ये भी हमारे हिसाब से तकरीबन 4.25 मन मीट वेट के अंदर होगा और बहुत अच्छी जो है मतलब कलेक्शन के अंदर बछड़ा है, कद करने वाला जानवर है ना। और ये भी जो है हमारे हिसाब से ईद से कोई महीना 2-1.5 महीना पहले ही जो है दांत करेगा। अभी ये भी खीरा है और कच्चा खीरा है माशाल्लाह बिल्कुल दूध की तरह वाइट है और इसका अभी तक हमने नाम भी सेलेक्ट नहीं किया है ना। वो अगर आपको कोई नाम पता हो, कोई अच्छा नाम इसकी हिसाब से जो सूट करता हो, तो हमें कमेंट सेक्शन में बताना कि इसका क्या नाम रखें, तो फिर इंशाल्लाह जो अच्छा नाम होगा वो इसका हम रख देंगे। और माशाल्लाह इसकी देखें ना हाइट वगैरह और इसका कद, इसका स्ट्रक्चर माशाल्लाह से फुल तैयारी पे है। इंशाल्लाह अब ये थोड़ा सा जो है और हमारे पास ज़रा महीना गुज़रेगा, नहाएगा, तो फिर इंशाल्लाह ये और अच्छा हो जाएगा। माशाल्लाह सही जो है ना पलने वाली चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह।
ठीक है, इंशाल्लाह फिर आपको जो है चौथा और आखिरी बछड़े का भी शौक़ करके दिखाते हैं। ये हमारा जो है हीरा आ गया माशाल्लाह। ये जो है रेड आइस के अंदर है। सुबह में जो है इसकी आंखें अपना वाइट होती हैं कंचे की तरह, और ये जैसे जैसे शाम होने लगती है, शायद आपको वीडियो में नज़र भी आ रहा होगा कि ये रेड आइज़ होती जा रही हैं। और माशाल्लाह माशाल्लाह ये समझ लें कि सबसे अच्छा है, ये चारों में सबसे अच्छा बछड़ा है। प्योर जो है चोलिस्तानी बछड़ा है, और जो है गुलाबी के अंदर है माशाल्लाह। इसकी नाफ, छालर और बोस्की कलर का इसको शेड आ रहा है, और फुल एक्टिवेट मतलब बछड़ा है, और स्टिल खीरा है। ये भी जो है ईद से कोई महीना डेढ़ सवा महीना पहले 2 दांत होगा। और मीट वेट की अगर मैं इसकी बात करूं तो मीट वेट हमारे हिसाब से 4.5 मन प्लस है। और माशाल्लाह माशाल्लाह सींगे शींगे सब बनी हुई हैं इसकी, और गोलाइयाँ अभी से इसकी गोलाइयाँ हैं। तो माशाल्लाह जैसे जैसे अभी ये थोड़ा सा ड्रिंच की हुई है, थोड़ा सा ये इससे निकलें, फिर इनकी वैक्सीनेशनें होंगी, उसके बाद ये ग्रोथ करना स्टार्ट करेंगे माशाल्लाह। ये शायद आप लोगों को नज़र आ रही होंगी इसकी रेड आइज़। मैं ज़रा और क्लोज़ करके दिखाऊं, ये रेड आइज़ है बिल्कुल जो है ना बछड़ा माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हमारी जो है सोच के मुताबिक कोई 100 बछड़ों के अंदर कोई एक ऐसा बछड़ा होता है जो ये रेड आइज़ होता है। इंशाल्लाह मैं दिन में शूट करूँगा तो दिन में भी आपको मैं इसकी आइज़ दिखाऊँगा कि ये वाइट कलर की इसकी आइज़ हैं, और शाम को जैसे जैसे रात होने लगती है तो ये रेड आइज़ में कन्वर्ट हो जाता है। और माशाल्लाह माशाल्लाह ये बछड़ा जो है ना सबसे अच्छा बछड़ा है हमारे फार्म का, क्योंकि इसके जो पॉइंट्स हैं वो हर चीज़ में पूरे हैं, मतलब झालर, नाफ, कद और सलामी और फेस की ब्यूटी, आइज़, हर चीज़ ये जो है 100% पूरा है माशाल्लाह। सही ग्रोथ करने वाला बछड़ा है। तो बहरहाल आज मैंने आपको अपने फार्म के सारे बछड़े दिखा दिए। अगर किसी को कोई भी बछड़ा पसंद हो और पलाई पे हमारे पास छोड़ना चाहे तो वो हमसे जो है स्क्रीनशॉट लेके हमसे जो है वो रब्ता करे। जो भी होगा इंशाल्लाह रीज़नेबल प्राइस में आपको पाल के देंगे। बात वही है कि क्या नाम है, शौक़ आपका होगा और ख़िदमत हमारी होगी इंशाल्लाह। बस अपने ब्लॉग का इख्तिताम करते हैं, मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।